संतरा खाकर खिड़की से बाहर फेंक देता है। संतरा लुढ़कता हुआ सड़क से नीचे गीली जमीन पर चला जाता है और मिट्टी में दब जाता है। मिट्टी गीली होने के कारण कुछ समय बाद वहाँ से एक छोटा सा अंकुर निकल आया। धीरे धीरे अंकुर बड़ा होकर पौधा बन गया। तेज धूप और तपिश से पौधा मुरझाने लगता है। तभी एक ज़ेबरा आया और उसने उसे पानी दिया। अब हर रोज ज़ेबरा और उसका बच्चा पौधे को पानी देते हैं। समय बीतता गया और पौधा अब पेड़ बन गया। पेड़ पर रसीले संतरे लगाए। अब ज़ेबरा पेड़ के नीचे बैठता और मुसाफिर भी उसकी छांव में आराम करते। एक दिन एक लकड़हारा पेड़ को काटने के लिए आया। ज़ेबरा के बच्चे ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन लकड़हारे ने पेड़ को काट दिया और ट्रैक्टर में लाद कर ले गया। ज़ेबरा और उसका बच्चा कटे हुए ठूंठ के पास बैठकर रोने लगे, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।